What's up? Namaste, Shashriakal, Assalamu alaikum. So guys, this is me Rashika and welcome back to my YouTube channel. So guys, आज 5th मार्च है और आज अंशु का बर्थडे है, तो मैंने सोचा कि इसके लिए कुछ गिफ्ट लेती हूँ, तो अभी वही लेने जा रही हूँ और फिर देखते हैं क्या क्या होता है। वो घर पे रो रहा है अंशु, मैं उसको छोड़ के आ गई। अभी मैं रास्ते में हूँ और मैं मीन्स पैदल ही जा रही हूँ। मुझे जाना है वॉक मार्ट और अकेले आई हूँ। उसको अंशु को लेके आती हूँ हमेशा, आज नहीं लाई इसलिए क्योंकि उसको बर्थडे गिफ्ट देना है, और अगर मैं उसको लेके जाऊँगी तो फिर बाद में क्या होगा कि मतलब बर्थडे गिफ्ट फिर वो समझ जाएगा ना कि क्या मैं लेने जा रही हूँ, क्यों लेने जा रही हूँ। दैट इज़ वाई मैंने उसको नहीं लाया। अभी चलो देखते हैं। बहुत अंधेरा आ रहा है क्योंकि मैं शाम को जा रही हूँ। चलते हैं। बहुत धुंधला भी आ रहा होगा। फटाफट चल राशिका, खुद से मैं बात करती हूँ। जल्दी से चलते हैं। कुछ गिफ्ट मैं डिसाइड करूँगी जो मुझे अच्छा लगेगा, मीन्स उसको अच्छा लगना चाहिए जिसका बर्थडे है, अंशु को। तो उससे मैंने पूछा था कि उसको क्या चाहिए, मीन्स क्या उसको अच्छा लगता है। तो उसने बोला कि मेरा मार्शमेलो गिर जा रहा है। तो उसने बोला उसको शायद रिमोट कंट्रोल कार नहीं, रिमोट कंट्रोल वाला हेलीकॉप्टर चाहिए। तो अभी उतना तो मेरे पास में पता नहीं कितने का आएगा वो, आई थिंक 250-300 ऐसा कुछ है। तो मेरे पास अभी फ़िलहाल तो 500 मेरा खुद का है पॉकेट मनी, तो उसमें से जितना भी मेरे पास होगा मैं दे दूँगी, मीन्स मैं कर दूँगी उसके लिए। और देखती हूँ क्या मैं लूँ, अभी मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा है। तो मैं वॉक मार्ट जा रही हूँ, वहीं से मैं कुछ गिफ्ट ले लूँगी। ओके, जैसा कि मैंने बोला मैं जा ही रही हूँ अभी फ़िलहाल। जल्दी से मैं पहुँच जाऊँ, फिर उसके लिए ले लूँ, फिर निकलूँ, क्योंकि इधर बहुत गर्दी है, मीन्स बहुत भीड़ है। तो मैं आ चुकी हूँ वॉक मार्ट। अब मैं कुछ लूँगी अंशु के लिए, देखते हैं क्या लेते हैं, मेरे को मालूम नहीं है क्या लूँगी। मैंने गिफ्ट ले लिया है अंशु के लिए। अभी ये वो गिफ्ट रैप है, मीन्स अभी आपको दिखेगा नहीं, तो आपको भी नहीं मालूम कि मैंने क्या लिया है, और मीन्स सिर्फ मुझे मालूम है कि मैंने क्या लिया है अंशु के लिए। तो घर पे चल के आपको बताती हूँ कि जब वो अनबॉक्स करेगा अंशु, तब मैं दिखाती हूँ आपको कि मैंने क्या लिया है। तो गाइस, ये है अंशु, ये मेरा गिफ्ट अनरैप कर रहा है, मीन्स अनबॉक्स कर रहा है। ओ हाँ, इसका टूडन हुआ था 2-3 दिन पहले। और ये मेरी बुआ है, प्यारी प्यारी बुआ। उसकी एक्साइटमेंट, मुझे उसकी रिएक्शन देखनी है, कैसे ये करता है रिएक्ट। अंशु, थैंक यू दीदी। हैप्पी बर्थडे। यू वेलकम। विश यू many many happy returns of the day. May God bless you. और मैं क्या बोलूँ, जो चाहो वो बनो। नहीं, उसको खोलने दो, उसका रिएक्शन देखने दो। हैप्पी बर्थडे टू यू। मुझे कुछ मिल नहीं रहा था, यही लेके आई। ओहो, सो गाइस, ये क्या है, ऐसा दिखाओ, क्या है अंशु, क्या है? अमूल, a gift for someone you love.
ये किधर जा रहा है?